फौरन हिचकी को सेकंड्स के अंदर घर में खत्म कर सकते हैं। सबसे पहले जो टिप है वो है गहरी सांस लें और उसको 10 से 20 सेकंड तक रोक कर रखें। इस अमल को 2 से 3 दफा रिपीट करें। अक्सर लोगों में हिचकी फौरन खत्म हो जाती है, उनको काफी रिलीफ मिलता है फौरन। फिर दूसरी एक चीज जो बड़ी अहम है वो ये कि एक गिलास पानी लें, उसको थोड़ा थोड़ा करके सिप्स करके उस पानी को पिएं। बहुत से लोगों में हिचकी फौरन इस अमल को करने से भी रुक जाती है। थोड़ा थोड़ा करके पानी को पिए घूंट घूंट में। फिर एक चीज जो घरों में बड़ी मशहूर है कि चीनी जबान पर रख दी जाए कुछ लोगों की, और चीनी निगलने से भी काफी लोगों में हिचकी रुक जाती है फौरन से।